बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, शाद रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें खुश रहें। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन। चलें जी, सर्दी का मौसम आ रहा है, बच्चों को फ्लू है, ज़ुकाम, नज़ला, खांसी, बुखार है, जिसके लिए मैंने सोचा क्यों ना आज हम ऐसा रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए जो बच्चों को बना के दें, बच्चों को बुखार और फ्लू का आराम आए। आज हम बनाएंगे कैरमल टी। उसके लिए मेरे पास इंग्रेडिएंट्स है, 2 कप दूध है मेरे पास, 3 चम्मच चीनी है, 2 चम्मच पत्ती के हैं, 1 इंच अदरक का पीस है, 2 अदद लौंग है, 3 अदद सब्ज़ इलायची है। चले जी, अब हम चलते हैं अपने चूल्हे की तरफ। एक मैंने पैन ले लिया है, अब इसमें मैं डालूंगी चीनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्की आंच पे कर दूंगी ताकि देखें चीनी माशाल्लाह मेरी कितनी अच्छी मेल्ट हो रही है। आँच ज़्यादा नहीं करनी ताकि इसका फ्लेवर ना चेंज हो, ना ये कड़वी हो जाए चाय। देखें माशाल्लाह कितनी अच्छी हो गई है चीनी। अब इसमें सबसे पहले मैं डालूंगी दूध। देखिए चीनी जो मेरी है वो नीचे जम गई है। अब ये देखिए जैसे जैसे दूध गर्म होगा चीनी खुद ब खुद मेल्ट हो जाएगी। लेकिन ये चीनी के साथ ही माशाल्लाह चाय की दूध की रंगत चेंज हो गई है। अब इसमें मैं डालूंगी 2 अदद लौंग, 1 अदरक का पीस 2 इंच का है तकरीबन, तीन इलायची के दाने पीस हैं जो मैंने इसके मुंह खोल के डाल दिए। दूध को बॉयल आ गया, अब मैं इसमें डालूंगी पत्ती। बिस्मिल्लाह। अब इसको तकरीबन हम 5 मिनट तक पकाएंगे ताकि अदरक का, लौंग का और सब्ज़ इलायची का फ्लेवर इसमें आए। अब हम इसको अच्छी तरह फेंटेंगे। चाय को जितना फेंटे उतनी चाय की मज़ा आता है। लेकिन ये चाय मेरी रेडी हो गई है, कितना ज़बरदस्त कलर आया इसका। अब हम इसको डिश आउट करते हैं। चाय मेरी रेडी हो गई है, कितनी ज़बरदस्त इसका कलर आया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफ़िज़।